अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज हम आपको बाइक चेक करा रहे हैं। 1996 है ये, टोटल जेन्युइन है जिन भाई ने रखा हुआ है। तो ये आपको इसका हम स्ट्रोक चेक करवाते हैं। आप इस बाइक का स्ट्रोक चेक करें और ये सारा बाइक चेक करें। ये रावलपिंडी के नंबर में है बाइक और इसकी हर चीज़ हर कंपनी जो है ना जेन्युइन चीज़ों में है। ये आटे की वजह आप इस नीचे से देख सकते हैं, हैंडल ग्रिप वगैरह ठीक है, इसकी सारी मीटर वगैरह इसका अपना जेन्युइन है। ठीक है, और स्टॉक सिर्फ आप जो है ना इस बाइक का आप चेक करें। ये बाकी इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं। टोटल जो है ना ये बाइक अपनी कंडीशन में अपने नट बोल्ट्स में है। ये इसे शीशे इसके अपने लगे हुए हैं, डाउन मार्केट के जो आते थे उस टाइम में। स्टोक आप चेक करिए, स्टोक कितना प्यारा है इस बाइक का।